हाँ। अरे कई कर रही बेन? कई कर रही है? अरे जिंदगी निकल गई कपड़ा घड़ी करते करते। कई वेग्यो काय बुरबुरा रही भाई इतना? बुरबुरा रही है? अरे कई बोलू थारे, यो कम तो जो थारे भैया माखन भैया की सर्दी होगी। तो कई तरह सर्दी तो है वहाँ, ठीक हो जाएगी 2-4 दिन में। सर्दी? सर्दी नहीं भाई, आदमी के सर्दी होनो मतलब सृष्टि में भूचाल आने जैसो है, थारे पतो नहीं अभी। हाँ। अरे कई केरी दरा जरा सो गर्म पानी दे दीजिए, टनटनाट हो जाएगा कल तक भैया साहब। टनटनाट हो जाएगा? थारे दिखाऊं मैं? पिछली बार सर्दी हुई थी नहीं, पूरा घर सर पे उठाई लियो तो दिखाऊं थारे? चल चल हमारा साथ दिखाऊं थारे, कई करे आदमी सर्दी होना का बाद। अरे ओ गणपतिया की माँ, कहीं दिख नहीं रही हो रे दरा, ये चश्मा का नंबर। अच्छी, अरे मारे सर्दी हो गई। ओ भगवान, ओ मारा ठाकुर जी, काई करूंगा मैं? यार डब्बी अलग नहीं ठीक रहा, खुल रही है। अरे ओ ये मैं अरे विपिन, अरे मारे सर्दी हो गई रे। जब सारा दोस्ता उनके बारे बता रहे पड़ेगो तो ए गोपाल, अरे मारे सर्दी हो गई रे, मारे देखने आ जा रे, मारो मन नहीं लग रहा है। या गणपतिया की माँ तो जने काई कर रही है, ब्यूटी पार्लर से ही नहीं आई है अभी तक, तू ही आ जा रे, इमरजेंसी है रे। काई करूँ रे, नाक है कि नल है? इके बंद करो तो यहाँ से बहे, इके बंद करो तो यहाँ से बहे। अरे ओ गणपतिया की माँ, अरे जरा गर्म पानी दे दो, इका फेसियल ही खत्म नहीं हो रहा, या पति मर रही हो है। यो अलग ठीक रो चल नहीं रहा है, बताऊ नहीं क्या क्लैरल, इके कंप्लेन करनी पड़ेगी मारे। अरे कई दरा, एक दबाए न दो दबाए न, कई कई करा, हमारी नाक का देखा कि तुम्हारे नंबर दबाता रहा। ठाकुर जी, या बीपी की मशीन में बैटरी अलग नहीं है, गणपतिया की माँ तुम्हारो कोई काम ठावटी को नहीं है। या चल रही है कि नहीं, ऑक्सीजन भी देख लू। अरे गणपतिया की माँ, तारो फेसियल हो कि नहीं, या पति मर रही हो है, मारे सर्दी हो गई है। या ऑक्सीजन तो मारी 96 आई रही है, कैसे आएगी नहीं बराबर? कई कारो नाक में से सांस जाएगी जब तो फेफड़ा तक पहुंचेगी नहीं, और तब तो ऑक्सीमीटर बताएगो है। ए भगवान, मेरा दिन अभी से कहा पूरा हो गया, मेरे छोरा को ब्याह अलग करना है मारे। ए गणपतिया, ये ले बेटा, या जो भी है थारा बाप का कने ईमेल है, या हमारा एटीएम नंबर है, और या को पिन नंबर का ही है, वह थारी माँ के पास लिखियो है। इमे जितना भी पैसा है नहीं, थारा बाप की मेहनत का कमाई का पैसा है, के उड़ा जे मत, ठीक है? ये रख ले रे, सर्दी हो गई थारा बाप के, एटीएम रख ले। और दूध वालों को बिल दे दीजो, हाँ 350 रुपया है उसका, दे दीजो। अरे गणपतिया की माँ, गरम पानी लाई दे रहे, ले बेटा ले, कार्ड रख ले बेटा। जा, अब तुम्हारे हवाले वतन सा।